नए साल के बहाने आज हमें याद तो कर लेती, ज्यादा बातें नहीं, बस हैप्पी न्यू ईयर ही कह देती। इस साल का सफर भी कुछ यूं गुजर गया, इस साल का सफर भी कुछ यूं गुजर गया। कुछ अपने अनजाने हो गए, कुछ अनजानों को अपना कर गया। आप साल बदलते देख रहे हैं, मैंने सालों भर लोगों को बदलते देखा है। धीरे धीरे सब छोड़कर चले जाते हैं। दिसंबर तो सिर्फ एक महीना है, छोड़ गए पुराने साल की तरह पुराने यार भी। उसे नया साल भी मुबारक और नए यार भी मुबारक।